Hello my dear students, I welcome you all beta. Today we are going to discuss dehydrohalogenation reactions or beta elimination reactions of alkyl halides. In these reactions beta, kya hota hai beta elimination reaction mein aur dehydrohalogenation reaction mein? First of all we are going to discuss this dehydrohalogenation. Okay, dekhiye isme kya hoga. If we dissociate this word in three parts, इस word को हम three parts में divide कर सकते हैं. देखो कैसे. First of all, DED. D mean to remove, remove करना. Hydro and then halogenation से क्या आया बेटा? Halogen. Okay. Removal of D mean remove करना mean removal of हो गया. किसका बेटा? Removal of hydro. What is related to hydrogen? And halogenation किससे बना? Halogen से. Halogens are represented by X. ठीक है ना? तो क्या बन गया? Removal of HX. HX mean hydrogen halide molecule. Removal of hydrogen halide molecule. ये रहा, देखो ये बन गया. Removal of hydrogen halide molecule. किससे? किसमें से remove करेंगे? From alkyl halides having beta hydrogen atom. Removal of hydrogen halide molecule. From alkyl halides, condition kya hai? Having beta hydrogen atom. Kaise remove karenge? By treatment with alcoholic KOH beta. Alcoholic KOH ke saath treatment karenge. This potassium hydroxide, alcoholic KOH beta. It acts as base का काम करता बेटा. और base क्या करेगा? Base always accept proton. Base always accept proton. ध्यान रखना, base हमेशा proton accept करता है. Okay? तो difference between base and nucleophile क्या होता है बेटा? Nucleophile भी electron लेता है, base भी electron लेता है, but base proton को accept करता है और nucleophile electron deficient site पर attack करता है. No doubt both are electron rich in nature. Now, तो क्या होगा? Removal of hydrogen halide molecule from alkyl halides having beta hydrogen atom by treatment with alcoholic potassium hydroxide is called beta elimination reaction, or we can say is called dehydrohalogenation reaction. अब अगर ये हाइड्रोजन हैलाइड का मॉलिक्यूल एलिमिनेट हो जाएगा इनमें से बेटा अल्काइल हैलाइड्स में से, देन व्हाट आर द प्रोडक्ट्स फॉर्मड इन दिस रिएक्शन. मेजर प्रोडक्ट क्या होंगे ये भी हमें डिस्कस करना होगा यहां पर. तो मेजर प्रोडक्ट्स जो बनते हैं बेटा यहां पर, दीज आर एल्कीन्स. एल्कीन्स आर मेजर प्रोडक्ट्स हियर इन दिस. एल्कीन्स आर मेजर प्रोडक्ट्स इन दिस एलिमिनेशन रिएक्शंस. ये ध्यान रखना, dehydrohalogenation reactions में बेटा alkenes are major products. ये major products बनते हैं यहाँ पर. Now one more point I have to tell you बेटा, why these reactions are called beta elimination reactions. Why these are called beta elimination reactions? क्यों बोलते हैं इनको beta elimination? Because बेटा जो hydrogen remove होती है यहाँ पर in the form of proton जो base accept करेगा, this hydrogen is beta hydrogen because the hydrogen eliminated here is beta hydrogen. Okay, eliminated in the form of H positive ion is beta. Kya hai? Eliminated kiski form mein? The hydrogen eliminated in the form of H positive ions here. Ye jo hai is beta hydrogen atom beta. Beta hydrogen atom hai. So these reactions are called beta elimination reactions. तो ध्यान रखना यहाँ पर नेम वैसे ही नहीं रख दिया हमने, विद रीजन है यहाँ पर नेम इसका कि बीटा हाइड्रोजन एटम रिमूव होता है इन द फॉर्म ऑफ एच पॉजिटिव आयन. सो दीज आर कॉल्ड बीटा एलिमिनेशन रिएक्शंस. तो कंडीशन क्या है कि अल्काइल हाइड्स मस्ट हैव बीटा हाइड्रोजन एटम, एटलीस्ट वन बीटा हाइड्रोजन एटम इज नेसेसरी. अगर नहीं होगी तो फिर रिएक्शन ही नहीं होगी ये. ओके, देखो कैसे. सपोज वी आर गोइंग टू डिस्कस दिस बेटा, CH3 CH2 Br, इथाइल ब्रोमाइड लिया ट्रीटेड विथ
अल्कोहलिक के ओएच के साथ ट्रीटमेंट करवाएंगे इसकी, देन व्हाट हैपेंस। एक और रिमाइंड करवाना चाहता हूं मैं आपको क्वेश्चन बेटा, एक और रिमाइंड करवाना चाहता हूं, ठीक है। कैसे, देखिए अगर हम सेम रिएक्टेंट्स ले लेते हैं CH3CH2Br प्लस के ओएच ले लिया पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, बट वी टेक एक्वा सोल्यूशन, अगर हम एक्वा सोल्यूशन लेते हैं देन व्हाट हैपेंस। We have already discussed this reaction in nucleophilic substitution reactions बेटा। अगर आपने अभी तक nucleophilic substitution reactions नहीं देखी है तो पॉपअप आपको ऊपर दिखाई दे गया होगा, क्लिक करें और देखें nucleophilic substitution reactions में, वहां पर ये reaction मैंने दिया है example आपको। Okay, now what is difference in these two? देखो ethyl bromide same है, ethyl bromide is same in both of these reactions, potassium hydroxide भी same है, but medium is different. Here we take alcoholic potassium hydroxide, here we take beta aqueous potassium hydroxide. इस चीज को ध्यान से माइंड में सेट करना, इस पॉइंट को जो ब्रैकेट में लिखा है, सॉल्वेंट है ये। Now, अगर हम aqueous potassium hydroxide लेते हैं बेटा, then we have discussed already that this potassium hydroxide dissociate completely into ions in aqueous medium and gives K positive and OH negative. This OH negative acts as nucleophile and so this nucleophile attack at this alpha carbon atom. This is most electron deficient carbon है, and so what happens बेटा, we get these products. क्या मिलेंगे आपको, CH3, CH2, OH लग गया यहाँ पर, plus KBr, alcohols are formed, ethanol बन गया, mean alcohols are the major products here, but if we consider, if we take this alcoholic KOH, then what happens beta? This time in alcoholic medium, potassium hydroxide will not dissociate into ions. In this time beta, it acts as base. अब ये किसका काम करेगा? Now it acts as base. Dissociate नहीं होगा, और base क्या करेगा बेटा? Base accept beta hydrogen atom. Base किसको accept करेगा? Beta hydrogenation एटम को एक्सेप्ट करेगा, और बीटा हाइड्रोजन एटम को एक्सेप्ट करेगा तो व्हाट हैपेंस बेटा, हाइड्रोजन हैलाइड का मोल की रिमूव हो जाएगा इसमें से, एंड एल्कीन्स आर द मेजर प्रोडक्ट्स हियर, एल्कीन्स बनेंगी, एल्कीन इज द मेजर प्रोडक्ट हियर। ओके, तो देखो डिफरेंट कंडीशंस, डिफरेंट रिएक्शंस आर देयर, नो डाउट आपको रिएक्टेंट्स एक जैसे दिखाई दे रहे थे। तो नाउ वी आर गोइंग टू this reaction beta, we are going to discuss this reaction, how these alkenes are formed and which type of alkene is formed here. देखिए, देखिए बेटा, see here now. Okay, मैं इसको explain करने जा रहा हूँ, अब देखो ध्यान से, this ethyl bromide, this beta, I am going to take this ethyl bromide. These are the beta hydrogen atoms at this beta carbon atom. This is CH2, this is Br plus alcoholic KOH के साथ हमने treatment की है इसकी. Alcoholic KOH acts as base. ये base का काम करेगा. What happens बेटा? What happens? अगर इसके साथ reaction करते हैं, अभी मैं आपको बता रहा था कि base है ऐसा beta hydrogen atom. This is alpha, this is beta. ये beta hydrogen atom होगा बेटा. ठीक है? Beta hydrogen atom. बीटा कार्बन पर जो हाइड्रोजन है, दीज आर बीटा हाइड्रोजन एटम्स, एंड ऑल दीज थ्री बीटा हाइड्रोजन एटम्स आर इक्विवेलेंट, क्यों, एनवायरनमेंट सेम है इनका, एक जैसा है, तो बेस, दिस बेस, दिस बेस अल्कोहलिक KOH है जो, दिस बेस बेटा एक्सेप्ट प्रोटॉन, प्रोटॉन को एक्सेप्ट करेगा यहां पर, ये बेस का काम कर रहा है बेटा यहां पर, ये व्हाट हैपेंस, ये लो जो लोन पेयर है, देयर आर टू लोन पेयर्स एट नाइट्रोजन, यू नो वेरी वेल, लोन पेयर की हेल्प से इट एक्सेप्ट दिस बीटा हाइड्रोजन एटम, OH group है जो, it accept this hydrogen atom in the form of H positive ion. अगर ये H positive ion की form में accept करेगा, then what happens बेटा? Base ने accept किया बेटा hydrogen atom को, these electrons, electrons of this carbon hydrogen bond shift here. अगर ये ऐसा हो जाता है, if these electrons shift here, then what happens? Check what is valency of this or covalency of this carbon atom. CH2 group वाला जो carbon है, alpha carbon की one bond already बना, one two O2 hydrogen के साथ total four bonds are there, but one bond is also going to form pentavalent, pentavalence is not possible in carbon, so one bond will dissociate beta, and which bond will dissociate, which is more polar, delta negative, delta positive, okay, which bond will dissociate beta,
दैट वन विल डिसोसिएट विच इज मोर पोलर, क्योंकि जैसे ही इलेक्ट्रॉन पाइल ये इस कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन यहां पर शिफ्ट होंगे इन द फॉर्मेशन ऑफ एंड यूज इन द फॉर्मेशन ऑफ पाई बॉन्ड, इस कार्बन का ओवरलैपिंग यहां पर पाई बॉन्ड फॉर्मेशन में इंक्रीज हो जाएगा, मीन यहां से इसका फोर्स अट्रैक्शन डिक्रीज होगा, अल्टीमेटली बी आर नेगेटिव कम्स आउट। ओके, इस टाइप से जैसे देखो कि बी आर नेगेटिव डेल्टा नेगेटिव है, बी आर ब्रोमिन इज मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव इन कंपैरिजन टू कार्बन, पहले इलेक्ट्रॉन्स अटैच किए हुए अपनी तरफ, स्ट्रॉन्गली अटैच कर रखा है इसने इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ बेटा, बट छोड़ नहीं रहा ये कार्बन भी इलेक्ट्रॉन्स को, कहता है कि मैं नहीं छोड़ूंगा, कितना ही खींचो आप इसको। ओके, देन व्हाट हैपेंस, क्या बेस आया, फिर बैक साइड से बेस आया, बेस ने प्रोटॉन को एक्सेप्ट किया, बीटा हाइड्रोजन एटम को एक्सेप्ट करते ही व्हाट हैपेंस बेटा, दिस पाई इलेक्ट्रॉन शिफ्ट हुआ, जैसे इसको इलेक्ट्रॉन मिले इसका फोर्स ऑफ, जैसे इसको इलेक्ट्रॉन मिले इसकी जो भूख थी वो खत्म हो गई है, मीन इसने इन इलेक्ट्रॉन्स को अटैक करना बंद कर दिया, उसी टाइम सोच दिया कि ले जाओ अपने इलेक्ट्रॉन को और ये इधर आया एकदम। अंडरस्टैंड कर रहे हो पॉइंट या नहीं, मीन सिंपल पॉइंट, बिल्कुल इजी कॉन्सेप्ट है कि जैसे ये इलेक्ट्रॉन यहां पर आएंगे दिस कार्बन हेलोजन बॉन्ड मीन जो मोर पोलर बॉन्ड है वही डिसोसिएट होगा, क्यों डिसोसिएट होगा, क्योंकि पहले अट्रैक्ट किए हुए था इलेक्ट्रॉन्स को और भी ज्यादा हेल्प मिल गई इसको यहां पर, देन व्हाट हैपन, क्यों, क्योंकि इलेक्ट्रॉन मिलने से इस कार्बन का ओवरलैपिंग इन इलेक्ट्रॉन्स के साथ इंक्रीज हो गया है, इस कार्बन के जो इलेक्ट्रॉन्स इसके साथ इंक्रीज हो गया, ऑर्बिटल्स की ओवरलैपिंग यहां इंक्रीज हो जाएगी। ओके नाउ, ओके बी आर नेगेटिव टू कम्स आउट, व्हाट हैपेंस, व्हाट वी गेट, CH2 डबल बॉन्ड CH2 प्लस HOH वाटर निकल जाएगा प्लस K पॉजिटिव एंड Br नेगेटिव, K Br आ गया। ओके एंड दिस इज वाटर H2O। ओके बेटा, सुधीर जाति बाय प्रोडक्ट्स है, एल्कीन इथीन बन गई बेटा, इथीन इज द मेजर प्रोडक्ट हेयर, इथीन बन गई है बेटा मेजर प्रोडक्ट हेयर। ओके मीन एल्कीन्स आर द मेजर प्रोडक्ट, हम यही बोल रहे थे कि एल्कीन्स आर द मेजर प्रोडक्ट्स, ठीक है। तो क्या क्वेश्चन बनता है यहां पर, इससे रिलेटेड क्वेश्चन बन जाता बेटा, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है एग्जाम में, क्या क्वेश्चन आता बेटा देखिए ध्यान से, इस क्वेश्चन को आपको बड़े ही इंपॉर्टेंट, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और अच्छे तरीके से माइंड में सेट करके रखना है, यहां पर बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है। क्या क्वेश्चन है देखिए, दिस क्वेश्चन, व्हेन एल्काइल हैलाइड्स, व्हेन एल्काइल हैलाइड्स आर ट्रीटेड विद किसके साथ ट्रीटमेंट करते हैं बेटा, एक्वस के OH, एक्वस पोटेशियम हाइड्रोक्साइड्स, देन एल्कोहल्स आर मेजर प्रोडक्ट्स, बट व्हेन ट्रीटेड विद किसके साथ बेटा, एल्कोहलिक के OH के साथ, एक्वस के OH के साथ रिएक्शन किया था तो एल्कोहल्स आर द मेजर प्रोडक्ट बेटा। ओके, बट व्हेन ट्रीटेड विद एल्कोहलिक के OH के साथ ट्रीटमेंट करवाते हैं देन एल्कीन्स आर द मेजर प्रोडक्ट्स, एल्कीन्स आर द मेजर प्रोडक्ट्स, why it is so, why alkenes are major product, ये reason आपको देना है। तो क्या reason में आपको, आप बेटा यहाँ क्या reason दे सकते हैं, कैसे explain कर सकते हैं, because when we use aqueous KOH this dissociate completely into ions and produce nucleophiles, so nucleophilic attack takes place at alpha carbon atom and then what happened बेटा, what happened बेटा, alcohols are the major product, mean in aqueous medium nucleophilic substitution reaction takes place, kya hoti beta nucleophilic substitution reaction ho jati hai, but what happens when we use alcoholic KOH, then at that time it acts as base, aur base kya karega beta yahan se, base accept this beta hydrogen atom, base ne beta hydrogen atom ko accept kiya and ultimately what happens beta, alkenes are the major products, it acts as base and base accept here beta hydrogen atom beta, and due to this what happens, elimination reaction takes place here, beta hydrogen ko accept karega beta hydrogen atom ko, and due to this acceptance of beta hydrogen atom by this base,
एलिमिनेशन रिएक्शन टेक्स प्लेस हियर, एलिमिनेशन रिएक्शंस होती है बेटा, एलिमिनेशन रिएक्शंस टेक्स प्लेस, और एलिमिनेशन रिएक्शन होगी देन एल्कीन्स आर द मेजर प्रोडक्ट्स। यहां पर न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस होती हैं, है ना, एक्वस केओएच के की प्रेजेंस में, बट एल्कोहलिक केओएच की प्रेजेंस में एलिमिनेशन रिएक्शंस होती हैं। सो व्हाट हैपन इन द प्रेजेंस ऑफ एल्कोहलिक केओएच बेटा, एल्कीन्स आर द मेजर प्रोडक्ट, बट इन द प्रेजेंस ऑफ एक्वस केओएच बेटा, एल्कोहल्स आर द मेजर प्रोडक्ट्स। ओके, सो दिस इज ऑल अबाउट टुडेज लेक्चर। थैंक्स अ लॉट।